हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हुए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस किया करें। शुक्रिया। मैं इस वक्त ज़िला नीलम के गांव सुरगन में मौजूद हूँ, जो इंतहाई खूबसूरत गांव है। और आज इस गांव से हम लोग मुजफ्फराबाद शहर का सफ़र करेंगे। यहाँ के रोड को एक्सप्लोर करेंगे और उम्मीद है आपको ये व्लॉग अच्छा लगेगा। वीडियो को लास्ट तक देखें, वीडियो को स्किप मत करें।